EMG है उधर से भेजो जल्दी। हाँ, इसको अभी खोल रहा है, देखते क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, ओके गाइस, मिलते हैं। उसका सेंटर मिला लेना। सेंटर बराबर है। सीधा करो, सीधा ही। बस पोल मिला लिया, बैठ गया। अब वहाँ बैठना चाहिए। कितना पैसा था? थोड़ा पकड़ना है, देखो टेढ़ा कर दिया ना, फंसता है। ये टेढ़ा में जाता ही नहीं, टेढ़ा में फंसता है। और नया रहेगा वो टेढ़ा होने नहीं देगा ना। प्ले नहीं है बुस्सों में, इसमें प्ले पड़ चुकी है। नया पहले ही मंगा के गिरा देगा रे। अरे थास्टा में वीडियो डालना रहेगा तो शुरू कर दिया है। इसी सिलसिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को अपने आवास पर पार्टी महासचिवों से मुलाकात की। मीटिंग के दौरान प्रधानमंत्री ने पार्टी महासचिव अभी इसका लोड टेस्ट होगा। जानकारी के मुताबिक लोड टेस्ट होना जरूरी है ना। बैठक करीब 5 घंटे तक चली। अंग्रेजी अखबार में छपी खबर के मुताबिक प्रधानमंत्री ने कहा कि पार्टी को अपने प्रदर्शन की गहन समीक्षा करनी चाहिए, फिर चाहे नतीजा हार हो या जीत। प्रधानमंत्री ने बंगाल में हार के बाद टीएमसी से भी सीख लेने को कहा है कि किस तरह 2019 लोकसभा में राज्य में 18 सीटें जीती थी। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने कांग्रेस की महंगाई को लेकर प्रदर्शन पर बीजेपी का पलटवार देखने को मिला। प्रदेश मुख्य प्रवक्ता रामलाल शर्मा का बयान आया है, जो उन्होंने कहा कि पेट्रोल डीजल की दरों पर कांग्रेस के प्रदर्शन पूछता है। ये दिन उनकी आपसी लड़ाई के कारण चुना गया। देश के अन्य राज्यों के मुकाबले प्रदेश में सबसे ज्यादा बैंक है। राजस्थान सरकार बंद करने के बाद देखना है ना। बड़े बड़े लोग आते हैं, खूब सारा दूध चढ़ाएंगे। कहाँ गिरा? ज्यादा दूध चढ़ाएंगे तो चलते बंद किया ना, गिरा ही नहीं। वो वजन से जाएगा ना, अपने आप वो उससे नहीं जाएगा ना, वजन से जाएगा। अभी इसका टेस्ट होगा। चलो चलाओ। बंद करो, चलाओ। बंद करो। इसको थोड़ा टेपर करके रखो एक बार, एक तरफ वजन ज्यादा डालो। दे देना क्या? उस तरफ या इस तरफ? नहीं ऐसा ऐसा ना। नहीं नहीं नहीं, ऐसे ऐसे
ऐसा ऐसा नहीं है, आपको इधर खींचता उसका। अरे मेरी बात भी मान लिया करो कभी। नहीं नहीं, वो तो उस तरफ डालो ज्यादा जो वजन, टाना देता है थोड़ा ना, उठा के उधर करो। जो टाना देता है नहीं नहीं, हाँ अब करो। वो बात तो ताना वही है, लेफ्ट साइड में होता है, आमने सामने। सीधा है, पिन किधर घुसेगा? अरे चलो मैं बता रहा हूँ, चलो। बंद करो। इसमें नहीं शो करेगा, वो वहीं शो करेगा। आराम से आ रहा है, देखिए 5 अरे यहाँ नहीं बताएगा, यहाँ नहीं बताएगा, आराम से। यहाँ नहीं बताएगा, वहाँ बताएगा सब, वहाँ नहीं। आने के समय सड़ गया है। बैग लेके बैठा, उसके पास रामू का खड़ा था। ओ फिर आज ऑटोमेटिक का फिर बुलाया होगा। कहाँ गए मीटिंग चल रहा है ना डेली, हमको पता ही नहीं। बोल देता है। मैं पूछा था, बोला कि साहब कहाँ जा रहे थे, खा रहे बोल रहा हूँ। बोलो थोड़ा आप ही सरिया करेगा। हाँ लोड नहीं उठाना, हल्का सा आप ही सरिया करना, आप ही करो थोड़ा सा, और पुली का ही लोड आना चाहिए। हाँ इसको खोल के ना थोड़ा सा ऐसे वेल्डिंग राड से थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे। चलाएगा तो फेंकेगा, रहने दो, बाद में तो बाद में डालेंगे, नहीं तो रोक दो। बहुत इससे उठ कर ऐसा इसको खोलो, थोड़ा तेल डाल दो। रुक जा। हाँ उठाओ। ये इसका लिमिट स्विच है।
ओके ठीक है क्या बोल रहा है?